गुड मॉर्निंग गाइस। दोस्तों, रोज़ाना की तरह आज फिर मॉर्निंग वॉक के लिए निकल पड़ा हूँ। अकेले ही, किसी के साथ की ज़रूरत नहीं, खुद से बात करते हुए, न किसी से बातचीत न किसी से बहस। बस रोज़ाना का यही रूटीन है। देखिए कितना आनंद आता है सुबह जब आप खुद को जानते हैं, खुद से बातें करते हैं और स्वास्थ्य का ध्यान तो रखते ही हैं। चलिए आज का दिन, आज की शुरुआत करते हैं मॉर्निंग वॉक से।